इन सारे बसों में से आज कौन सी बस का पापड़ बनेगा? चलिए, आइए देखते हैं। लगता है यही वाला चोरी का गाड़ी है। तो जरूर फंसेगा, लेकिन चोरी का गाड़ी देखने से पहले रुक जाओ बेटा, जाते जाते वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करके ही जाना। तुम्हारा सभी मनोकामना सफल होगा और कमेंट में जय माता दी जरूर लिखना।